क्या हाल है, कैसे हैं आप? शुक्र वाफियत है सर। इसकी पेमेंट भी बता देते हैं, सेट को खोल लें इंशाल्लाह। जो है इसकी पेमेंट भी बताते हैं, इसका जो है वो फॉल्ट भी बताते हैं जी। सबसे पहले तो ये है जी Y7 प्राइम है जी। हाँ जी सर जी, ज़रूर ज़रूर माशाल्लाह जी माशाल्लाह। Y7 प्राइम 2018, बैटरी का प्रॉब्लम है और वीडियो अच्छी बनी पर ये खरीदने वाली वीडियो का जो है ना वो फॉल्ट है इसके अंदर। कोई बात नहीं जी, इसे खोल लेते हैं। ओके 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 जी, बैटरी फुली हुई है इसकी, ठीक है। और 4-5 घंटे निकाली, पहले ज़्यादा निकाली, अब तो वो भी नहीं निकाल, 4-3-4 इसकी जो है वो पहले तो जो है इसके जो नट वगैरह खोल लेते हैं और इसका जो है वो करते हैं टका टक टका टक ठका ठक ठका ठक। हाँ तो बोल, मैं वॉइस ओवर बाद में कर लूँगा इसके ऊपर ना, जो है ना इसके अंदर। मैं यही कह रहा हूँ, वीडियो में अच्छी नहीं बनी कोई भी। कौन सी? ज़्यादा या तो एटीट्यूड वाली है, ज़्यादा या रोमांटिक है, अपनी कोई वीडियो बनाने लगे। एक्शन का चल रही है, ऑनलाइन चल रही। देखिए अब ऐसे में नहीं चलाता, हो जाएगा क्या? नहीं क्या खर्चा होगा? 1 मिनट भाई, पीटीए चेक कर लें। पीटी है, नॉन रजिस्टर्ड है। ये जो है ना इसमें लगेगी नहीं, आपकी किस्मत जो इसमें बने लानी पड़ेगी। Y7 प्राइम 2018। नईम भाई के पास भी आप जैक फिर अच्छा डलवा लो, आम नहीं डलवाओ, 250 वाला नहीं डलवाओ, इसका जेनवन डलवा लो, 450 रुपये का है, जेनवन डलवा लो इसका। लगा दूं, जेनवन लगा दूं। लाइट के नीचे वो बैल लगा दिया तूने, लाइट से हटा के लगा। 4 दिन चले। लाइट से हटा कैसे दिए बेटे, कब दे के जाएगा तुम? रात कितने बजे तक बैठते हो? आपके पापा का क्या नाम है? अभी मैंने उनका नाम नहीं रखा, प्यार से पापा ही बुलाता हूँ। हमारे पाकिस्तान का कौमी जानवर मरखौर है, जो हमारी हिम्मत। ये देख लो जी, ये अच्छे में है। किस तरह पाकिस्तान सी पैक के तहत चाइना की मदद से ML1 पैसे मैं पूछ लेता हूँ, हासिल करने जा रहा है। देखिए, सबसे पहले पूछ लेता हूँ मैं भी। ML1 को समझ लें। इसका पूरा नाम मेन लाइन 1, जो कि पाकिस्तान रेलवे की पूरे मुल्क में सबसे अहम रेलवे लाइन है। ये कराची से शुरू होती है और फिर लाहौर से होते हुए पेशावर पहुंचकर खत्म हो जाती है। अब ये पाकिस्तान की सबसे पुरानी और इतनी अहम रेलवे लाइन है कि पूरे पाकिस्तान की अभी भी तकरीबन 75% रेलवे ट्रैफिक इसी पर चलती है। सी पैक के तहत चाइना ने पाकिस्तान की इस रेलवे लाइन को और ज्यादा जदीद, तेज, महफूज और बड़ी कैपेसिटी वाली ट्रैक में तब्दील करने में मदद देनी है। इसकी मरम्मत और अपग्रेड का काम एक काफी बड़े स्केल पर होगा। इसके बाद यहाँ बुलेट ट्रेन तक चलाई जा सकेंगी, जिनकी रफ्तार 250 किलोमीटर फी घंटा तक होगी। आपको क्या लगता है, ये ML1 अपग्रेड कब तक पूरी हो सकेगी? क्या आपको पता है आखिर किस तरह पाकिस्तान सी पैक के तहत चाइना की मदद से ML1 अपग्रेड के जरिए बैटरी का क्या रेट है भाई? देखिए, सबसे पहले देखिए, इस वक्त दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में तकरीबन 23,500 पाकिस्तानी मुख्तलिफ जुर्मों की वजह से जेलों में कैद हैं। इनमें सबसे ज्यादा यानी तकरीबन 10,400 के करीब पाकिस्तानी सिर्फ सऊदी अरब में कैद हैं। अब यहाँ सऊदी अरब में जो ये देख लें, तादाद में पाकिस्तानी अच्छी क्वालिटी में है ये। पाकिस्तान भी वक्तन फौक्तन इनकी रहाई के लिए कोशिशें करती रहती है। मैं ये अच्छी क्वालिटी में है ये बैटरी। जब मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान का दौरा किया तो उस वक्त वजीर आज़म नहीं, ये क्वालिटी अच्छी है। उनसे खाने की मेज पर खड़े होकर पाकिस्तानी कैदियों की रिहाई की दरख्वास्त की, जिसके बाद फिर सऊदी अरब ने तकरीबन 2100 पाकिस्तानी कैदियों को रिहा भी किया। दूसरे नंबर पर UAE है, जहां तकरीबन 5200 के करीब पाकिस्तानी कैदी हैं। इनमें ज्यादातर वो हैं जो वहां काम की तलाश में जाते हैं, मगर फिर किसी गलती या कानून तोड़ने की वजह से पकड़े जाते हैं। और आखिर में तीसरे नंबर
नंबर पर तुर्की, जहां तकरीबन 1400 के करीब पाकिस्तानी कैद हैं। इनमें ज्यादातर वो लोग शामिल हैं जो तुर्की के रास्ते यूरोप में गैर कानूनी तरीके से दाखिल होने की कोशिश करते हैं, मगर वहां पकड़े जाने पर फिर जेलों में बंद कर दिए जाते हैं। देखिए इस वक्त दुनिया के बस एक साजिश बहस कहते हैं। तुर्की एशिया में तुर्की एशिया में आता है। आता है। आखिर पाकिस्तान की सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरीज कौन कौन सी हैं? देखिए सबसे पहले इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर कराची में मौजूद नेशनल रिफाइनरी है। इसकी कुल सलाहियत 64,000 बैरल पर डे है। दिखाया है। अब तुर्की की इस कामयाबी को इतना बड़ा ब्रेक थ्रू इसलिए समझा जा रहा है कि इससे पहले दुनिया के कभी किसी मुल्क ने किसी अनमैन्ड ड्रोन के जरिए इस तरह की एडवांस्ड मिसाइल को फायर फिल्मा कितने दी करनी है? फिल्मा कितनी करनी है? बिल मन तो छोड़ तो पहले ही बना नाता भारत है लीलावत भारत है तो ठीक को मैं कुछ आया ले जड़े काट वने और नाता हो गया, कवालियाँ हो गया और तलावत से नाता हो गया। वो घरे ले आए क्या दे गाना एजाज आए नमिया नहीं कुछ दे तो वापस नहीं दे रमदी ले जो नामदे नवा पड़ा है। हाँ जी ना रमजी कितने का करना है? रमजी कितने का करना है? ओ यादें वे यादें सजना ओ सजना। ये भरवा के आ गए। सर्दी बड़ी हो रही है यहाँ से बुरवा के ले आ रहे हैं। सर्दी और बड़ी की हो रही करना? 50 में तुझे और देता हूँ। है यहाँ से हाँ भाई जेड़ा ड्रामा नहीं बेच होता है खाली हुआ पड़ा है। शामिल यार भी हाँ। बोले ना 14 की ना बाद है 500 रुपये बोल के लिए देने करीब दे दूँ साथ ही 14 तरीके से देख लेंगे उसके बाद अभी तो फिलहाल जो है कुछ भी नहीं है। इसमें 100 आपके बल्कि सुबह 200 रुपये आपसे दिए थे 300 रुपये आपके टोटल सेल बढ़ी है मेरे भी 300 रुपये माशाल्लाह। जेड़ी अपना नमी आए ना वो बाहर तो फिलहाल ये तो भरवा के आया ना, तो बाद में करेंगे। इसे खाली करवाया आज बोगलगम लेके आऊँगा। हैं? बोगलगम जो भी है लेके आएगा। क्योंकि है नहीं ना, अब इसमें है ही नहीं। कोड क्या है इसका?
ऐसे ऐसे ही है। की राशिद के पास है, मेरे पास ही नहीं। सभी होते हैं चक्के पीछे। कहाँ जा रहा हूँ? बाजार वहाँ से मेरा ऊपर ला दिया इधर से। भाई गाट अरे नहीं ठीक होगा। को बट्टी वाले भाई भाई को बट्टी वाले को ये यहाँ कट्टे चलेंगे। हां वहां से जिनको बट्टी वाले पास पता नहीं ना ना आए तो हां ऐसे वो बिल्ली के छोड़ के करे थे कुछ कितने दे करने हैं टोटल? टोटल 100 रुपया हो गया और कुछ हां कहते कार्टून कितने दे करने? कार्टून से ऐसे बिल्ली के 200 रुपया हो जाएगा, ठीक है? राजे समझा हो तो थोड़ा दे यार। बड़ा अल्लाह के मालूम है दवाई बना दे गाड़ी लगा भाई तो भाई तू ग्राम में किस्त भरी है केड़ा जा रहा और भरे क्यों दवा आया नहीं हालत। नहीं ते जेडी पहले आले घरी हो ते बाहर ਉਹ ਤੇ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਲਿੱਤੀਆਂ ਤੁਸੀਂ। नहीं नहीं हो रही है पाइयां दे दे रही है वीडियो है पानी से थोड़ी दे अस्सलाम वालेकुम। इधर का चला इधर ना मोबाइल में चला दोबारा चेक कर लेता तो मैं एक साथ है जब तक नहीं चला। भाई अभी खाने जाना क्या पानी नहीं मांगता हां देखा राजस्थान के जंगलात तू टंग मार के चार नहीं क्या? गैन तो बड़े औखे सबर भी कर लिया। इन्हों मैं एक दिन किया नहीं मां साडी गल साडे गल